भैया सब्जी बनाएंगे। सब्जी खत्म हो गया, फ्रिज खाली है, अब कैसे करे भैया? तो बाजार चले। वो देखो गुपचुप। भैया मेरे भैया के लिए गुपचुप देना तो। मिर्ची मत डालना टर, मैं ज्यादा तीखा नहीं खाता। ये हो गया आपका गुपचुप तैयार। टर, इतने सारे गुपचुप मेरे लिए। कौन सा सब्जी ले? यहाँ तो बहुत सारे टमाटर है, कौन सा वाला लोगे? हाँ कहाँ चले गए? ये वाला टमाटर। भैया वो ठंड आ रही है, जल्दी से अपने लिए स्वेटर ले लो। ये वाले स्वेटर को बोल रहे हैं भैया। ये लो मेढक के लिए स्वेटर। लाल वाला स्वेटर। लेकिन ये तुम्हारे भैया नहीं है। हाँ क्यों? क्योंकि ये किसी को सब्सक्राइब करने नहीं बोलते हैं। सभी